नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जादूगर के कुमार। आज आप लोगों का सामने जो खेल दिखाने जा रहे हैं, ये खेल का नाम है फ्लाइंग रूबिक क्यूब। ये खेल पहली बार यूट्यूब में, और आप लोग ध्यान से देखिए। यही था फ्लाइंग रूबिक क्यूब का मैजिक। कैसा लगा? अगर अच्छा लगे तो जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, और मेरा चैनल में नहीं है तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है वो एक बार बजा दीजिए। थैंक यू वेरी मच।